गाइस। हेलो अस्सलाम वालेकुम। हेलो अस्सलाम वालेकुम गाइस। तो आज की इस वीडियो में हम जिस बारे में जिक्र करने वाले हैं वो है कि किस तरह हम अपने कीबोर्ड पर टाइपिंग फास्ट कर सकते हैं। तो कीबोर्ड पर टाइपिंग फास्ट करने के सबसे पहले ट्रिक्स हैं कि आपकी फिंगर्स बिल्कुल कीबोर्ड पे सही पोजीशन के अंदर हों और काफ़ी इजीली टाइपिंग कर सकते हैं। अगर पोजीशन पर सही हो तो आपको दिखाते हैं किस तरह आपकी कीबोर्ड पोजीशन वो फास्ट करनी है। और क्योंकि टाइपिंग फास्ट आजकल काफ़ी दौर में कंप्यूटर का दौर है, टाइपिंग फास्ट करना काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो लेट्स स्टार्ट दिस वीडियो कि किस तरह हम कीबोर्ड पे की अपनी किस तरह हमें रखनी है, तो आपको बताते हैं। चले ठीक है, वीडियो को पूरा वॉच करिएगा। तो गाइस ये हमारा कीबोर्ड है, काफ़ी बस ओल्ड क्वालिटी का कीबोर्ड है, लेकिन इस पर टाइपिंग फास्ट करते ईजिली ये है कि आपको सबसे पहले देखना है कि आपकी कीज़ किस पर आ रही हैं। तो कीज़ आप देखें, ये ASDF कीज़ हो, आपका थंब हो इस पर, और सेकंड जो हाथ होगा उस पर भी आपका इसी तरह हो कि आपका देख सकते हैं आप कि JKL और ये इस पर हो, इस वाली कीज़ पर, और फिर बीच में आपका क्या नाम है इस पर हो। दोनों की जब आपके साथ बनेंगे तो काफ़ी अच्छी इजीली आप टाइपिंग कर सकते हैं, आप इजीली प्रेस कर सकते हैं आप। और इसमें यह है कि आप बगैर कीबोर्ड को देख के टाइपिंग अच्छी कर सकते हैं। तो अगर आपको टाइपिंग फास्ट करनी है जैसे कि, तो आपको इस पर प्रैक्टिस करनी होगी और आपको कोशिश करेंगे बगैर देखिए आप टाइपिंग करना शुरू करें। जैसे कि फॉर एग्जांपल आपका मुंह हो मॉनिटर पर, स्पीड में आप टाइपिंग कर लें जल्दी। तो आप वीडियो को देखते रहें पूरा, आपको आगे ट्रिक्स बताता हूँ मैं। तो टाइपिंग ज़्यादा फास्ट करनी तो आप एक अच्छी क्वालिटी का कीबोर्ड भी ले सकते हैं, बट मैं तो ये यूज़ करता हूँ, मेरी काफ़ी अच्छी मैंने प्रैक्टिस करके टाइपिंग फास्ट करी हुई है। इस पर वेबसाइट भी 2-3 जगह पर टाइपिंग फास्ट कर सकती हैं। तो इनके लिए मैं एक आपको लिंक दे दूँगा, तो इस लिंक पर आप टाइपिंग टेस्ट भी कर सकते हैं और उससे आपको सर्टिफिकेट भी मिल जाएगा कि मैक्सिमम मेरा तो अभी 40 वर्ड पर मिनट चल रहा है, तो काफ़ी अच्छा है ये। तो इससे आपको कहीं जॉब भी मिल सकती है। टाइपिंग फास्ट होना चाहिए आपकी, टाइपिंग फास्ट अच्छी करें आप, सही है। थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।